ओ गाइस, ये देखो इतना सारा खेलने वाला सामान। और ये देखो इधर बुलेट ट्रेन चल रहा है। ओ नो नो, रुक गया तो चलो हम इसको चला देते हैं। चल रहा है तो चलिए हम पारी पारा इस सबको एक खिलौने को देखते हैं कि हमारे पास क्या क्या है। तो चलिए पहले देखते हैं। वाह, ये देखो बिग हेलीकॉप्टर, ये चलने वाला हेलीकॉप्टर है। ऐसे हम इसका खींचेंगे पूछ और इसको ऐसे खींच कर ऐसे छोड़ देंगे तो ये चलने लगेगा। देखिए अभी देखिएगा चले गए। तो ऐसे हम खींच देते हैं और इसको यहाँ पर रख देते हैं और इसको ऐसे कर देते हैं। वो देखो चल रहा है, इस पर नहीं चल पा रहा है। तो चलिए इसको हम साइड में रख देते हैं। हमारे पास देखते हैं। ओ पहले हम ट्रेन को चालू कर देते हैं। रुक गया है तो ट्रेन रुक गया। ओ देखिए कितना प्यारा चल रहा है ट्रेन। तो ट्रेन चल मेरी ट्रेन, छुक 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 छुक। ओ नो, फिर से रुक गया। तो यहाँ पर शायद कुछ है इसलिए रुक जा रहा है। तो इसको हम छोड़ देते हैं। हम देखते हैं हमारे पास क्या क्या है। ओ ये देखो उड़ने वाला हेलीकॉप्टर और उसका रिमोट कंट्रोल। तो इसको भी हम अब साइड में रख देते हैं। यहाँ पर चलो हम इसके बीच में रखते हैं, ट्रेन के बीच में। और इसको भी हम यहाँ पर रख देते हैं। ट्रेन फिर से रुक गया तो फिर से हम ऐसे चला देते हैं इसको। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, कितनी क्यूट बेबी है डॉल, कितनी प्यारी डॉल है। हेलो डॉल, हाय बोलो हाय बोलो हाय बोलो। ओए आँख तेरा कैसा है, ऐसे कर, सीधा है, सीधा करा। हो नो, सीधा हो गया। हाय बोलो, हाय हाय बोलो सबसे। हाय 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 बोलो, हाय हाय। तो आज आप हाय बोल रही है आप सबको, आप सब भी कमेंट में हाय बोल दीजिए। तो इसको भी अब हम यहाँ बीच में खड़ा कर देते हैं। खड़ा, ओ नो, ट्रेन के ऊपर गिर गई, ट्रेन पलट गया। तो चलिए हम ट्रेन को बंद कर देते हैं ऐसे। तो यहाँ से हम ट्रेन को बंद कर देते हैं, इसको यहाँ रख देते हैं और डाल को यहाँ बीच में रख देते हैं। तो फिर देखते हैं हमारे पास क्या। वाह, बिग साइज जेसीबी। वाह जेसीबी। तो जेसीबी से हम ऐसे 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 इसके ट्रेन की पटरी को ऐसे ऐसे उलट देते हैं। ओ उलट नहीं रहा है, कोई बात नहीं। तो इस जेसीबी को अब हम ऐसे बीच में रख देते हैं और इससे जो है ट्रेन को ऐसे उठाकर ट्रेन को भी ऐसे बीच में लाकर रख देते हैं। ऐसे ऐसे आ जाए बीच में। अब इसको जो है ट्रेन को भी ऐसे ही चलाते हैं, बीच में आ गया ट्रेन भी बीच में। अब जेसीबी को भी यहाँ रख देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, जू ट्रक। वाह, अब देख सकते हैं जू ट्रक, इसमें एक शेर बंद हुआ है। तो इधर से देखेंगे तो वाह, इसमें एक शेर कैद है। तो चलिए इसको भी अब हम बीच में रख देते हैं यहाँ पर। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, आर्मी कार। ये कैसे चलेगा। तो इसको भी अब हम चलाते हैं ऐसे, इसका खींच देंगे पीछे से डोरी और ऐसे करके छोड़ देते हैं। चल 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 चल। वाह वाह वाह, नीचे गिर गया, इतना तेज भागा। चलिए उसको जाने देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, ये क्या है। डफली बजाने वाला, बजा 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 बजा, डफली बजा। तो गाइस नहीं बजा रहा है, इसको भी अब हम बीच में रख देते हैं ऐसे यहाँ पर। तुम भी जा। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, रैबिट। ये देखो रैबिट, बोल चल रैबिट, चल बोल, पीकू पीकू। तो इसको भी अब हम यहाँ बीच में रख देते हैं। हम देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, कार, छोटा कार, कितना प्यारा है छोटा कार, कितना प्यारा है। तो इसको भी चलाते हैं। चल चल चल। तो ये नहीं चल रहा है तो इसको भी अब हम बीच में रख देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, गेम मोबाइल फ़ोन। ऐसे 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 खेलते हैं। अगर गाइस आप लोग ये गेम खेलना तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं। तो इसको भी चलिए हम यहाँ साइड में रख देते हैं। अब क्या है हमारे पास। वाह, ट्रक। ट्रक ऐसे तो ट्रक पे चलिए हम मोबाइल फ़ोन रख लेते हैं और रैबिट को ऐसे इस पे बैठा देते हैं। ओ नो, रैबिट को बैठाने से ट्रक जो पलट जा रहा है, देख सकते हैं। तो इस पे हम बैठा देते हैं, तब नहीं पलटेगा। ऐसे करके यहाँ पर बैठा देते हैं। ऐसे बैठ जा रैबिट, बैठ गया रैबिट। अब यहाँ पर बैठा कर अब हम इसको ऐसे चलाते हैं। कितना प्यारा लग रहा है रैबिट इस बार, आप देख सकते हैं सैर कर रहा है। तो ऐसे ऐसे इसको हम ऐसे करके ऐसे वहाँ चला गया तो उसको छोड़ देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। क्या, वाह, डॉगी। इसका तो सिर निकला हुआ है तो इसको देख सकते हैं। डॉगी इधर तक इधर तक।
चल भाग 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 भाग। ओ नो, इसका तो गला निकल गया बाहर। तो कोई बात नहीं, इसको हम फिर से लगा देते हैं। तो लग गया, आप देख सकते हैं डॉग। इसको भी अब हम यहाँ साइड में रख देते हैं, यहाँ पर इसको रख देते हैं, ऐसे ताकेगा। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह बॉल, लाइटनिंग बॉल, कितना प्यारा जल रहा है, देख सकते हैं आप गाइस। तो इसको भी अब हम यहाँ बीच में रख देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, चरखी, छतरी वाला चरखी। ओ नो, तो शायद नाचेगा या नहीं। तो चलिए हम इसको नचा कर देखते हैं। पहले हम इसका चाबी भर लेते हैं ऐसे। अब इसको हम यहाँ कहाँ रखते हैं, इसको हम यहाँ रखते हैं। ओ पहले ही चलने लगा। चल चल चल, वाह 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 वाह। ओ नो, ट्रक बीच में आ गया। तो चलिए ट्रक को हम आगे कर देते हैं और देखते हैं कैसे चलता है। चल चल चल। हो, हेलीकॉप्टर से टकरा गया। तो चलिए उसको जाने देते हैं। हम देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, फिर से जेसीबी, छोटा जेसीबी। फ्रिंग फ्रिंग, चल जेसीबी फ्रिंग। तो चल तुम इस रिमोट कंट्रोल को साइड में लगा, इसको बाद में देखेंगे किस काम आता है। तो तुम भी ऐसे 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 यहाँ पर चढ़कर इस बीच में आ जा। तुम भी जेसीबी, छोटा जेसीबी बड़े जेसीबी के ऊपर रख देते हैं ऐसे, इधर मुंह कर कर। वाह, अब देखते हैं क्या हमारे पास। वाह डक, बोलने वाली डक। हो नो नो, बज ही नहीं रहा है। बज डक, बज बज, नहीं बज रहा है। तो चलिए इस डक को भी अब हम लाकर यहाँ रख देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, क्यूट सा टेडी। तो चलो इसको हम बजाते हैं। वाह वाह गाइस, कितना प्यारा आवाज दे रहा है, आप देख सकते हैं। वाह वाह, तो चलिए इसको भी हम साइड में रख देते हैं। अब देखते हैं क्या है हमारे पास। वाह, गन गन गाइस, गन गन गन, चल गन गन। हो नो, गन चल ही नहीं रहा है। तो चलिए इसको भी हम यहाँ साइड में रख देते हैं। अब क्या हमारे पास देखते हैं। वाह, कबूतर कबूतर, टिक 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 टिक, दाना चुनने वाले कबूतर। ओ कबूतर, इधर ताक, इधर इधर देख। तो गाइस ये कबूतर है, ऐसे ऐसे दाना चुनती है। तो चलिए इसको भी अब यहाँ साइड में रख देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह गाइस, ये देखो गन, फिर से गन। ओ, शूटिंग गन है। तो इसको हम यहाँ पर रख देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, सुपर बाइक, कितना प्यारा है सुपर बाइक। ऐसे फ्रिंग फ्रिंग। तो उसको भी उधर रख देते हैं। हम देखते हैं क्या है हमारे पास। वाह, फिर से जेसीबी, छोटा जेसीबी, जेसीबी नहीं किरान है शायद। तो इसको भी अब हम यहाँ साइड में रख देते हैं। अब देखते हैं क्या है हमारे पास। वाह, ये क्या है, कार है यार, रोबोट कार है। वाह, आप देख सकते हैं इधर से कार और इधर ऐसे करके करेंगे तो रोबोट ऐसे। वाह, कितना प्यारा है, ऐसे चलेगा। वाह, क्या वो खड़ा ही है रोबोट। तो अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह गाइस, ये देखो डफली। तो इसका डंडी किधर है। हो, ये रहा। और एक है, ओ तो है। तो इस डफली को ऐसे ऐसे बजाते हैं, कितना मस्त बज रहा है। तो चलिए डफली को भी अब हम इधर रख देते हैं साइड में, और उसके डंडी को भी वहाँ रख देते हैं। हम देखते हैं हमारे पास क्या है। अब क्या है। वाह, ये देखो कैट रिक्शा। तो इधर अब ताक रिक्शा, इधर ताक। वाह रिक्शा, चल चला रिक्शा, चला। फिंग फिंग, कितना प्यारा चला रहा है गाइस, आप देख सकते हैं पैर कैसे हिला रहा है कैट रिक्शा। तो चलिए इसको भी हम ऐसे चला कर ऐसे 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 उधर रख देते हैं साइड में। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, ये देखो रिंगिंग फोन, देखते हैं बजता है या नहीं। वाह, बज रहा है गाइस। वाह, इतना प्यारा बज रहा है। तो चलिए इसको भी अब हम यहाँ बीच में रख देते हैं, इसको यहाँ पर। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। क्या है। वाह, जेसीबी का खुदाई करने वाला ऐसे ऐसे उखड़ गया है। तो चलिए इसको हम यहाँ साइड में रख देते हैं यहाँ पर, इसको बाद में सही कर देंगे।
अब देखते हैं क्या हमारे पास। वाह, ये क्या है? वाह गाइज, स्पेस शटल एयरक्राफ्ट। उड़ जा उड़ जा उड़ जा, ऐसे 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 करके ऐसे उड़ान भरेगा। तो चलिए इसको भी हम वहाँ रख देते हैं ऐसे। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह गाइज, स्टीमर। ये देखो स्टीमर, पानी में चलने वाला स्टीमर। तो इसको हम पानी में चला के आप सबको बाद में दिखाएंगे। इसको सबसे पहले हम यहाँ रख देते हैं साइड में। अभी यहाँ से यहाँ इसको रख देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। क्या है? वाह, ये देखो ह्यूमन। ओ ह्यूमन, इधर देख, इधर देख, इधर ऊपर देख। टिक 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 टिक। इसको भी अब हम यहाँ रख देते हैं। अब देखते हैं क्या है। वाह, दूरबीन। क्या इससे देखते हैं हम लोग क्या दिखाई देता है। फूल कितना बिग दिखा रहा है इसमें। और हम देखते हैं बाइक को, देखते हैं। वाह, बाइक को तो दिख ही नहीं रहा है, बहुत ओह दिख रहा है, बहुत बड़ा दिख रहा है गाइस। तो इसको अब हम यहाँ रख देते हैं इसको भी। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, ये देखो मरमेड, जलपरी। वाह जलपरी, हाय बोलो। हाय हाय हाय, कैसे हो? तो चलिए इसको भी हम यहाँ साइड में रख देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह गाइस, ये देखो कार। कार देखते हैं चलता है नहीं। तो कार को ऐसे पहले हम पीछे से खींच लेते हैं इसका डोरी। अब यहाँ पर ऐसे छोड़ देते हैं, देखते हैं चलता है नहीं। ओह, रिमोट हट जा। वाह वाह गाइस, चल रहा है। चल चल ऐसे चल। वाह, उसको भी अब हम इधर जाने देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, ये क्या है? उल्टा है। वाह, एरोप्लेन। ये देखो गाइस, एरोप्लेन। गाइस, इसको भी अब हम यहाँ रख देते हैं। अब क्या हमारे पास, ये क्या है? ये क्या है? वाह, फिर से टैडी। ओह, ये तो बज रहा है भी। तो इसको अब हम यहाँ रख देते हैं इस टैडी के बगल में। कितना प्यारे दिख रहे हैं दोनों साथ में। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह गाइस, घोड़ा। चल मेरी घोड़ी, टिक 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 टिक। तो ऐसे इसको चलाते चलाते टिक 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 टिक। तू भी बीच में जा, इस पे चढ़ गया। सबसे ऊपर गाइस घोड़ा है इसमें। अब देखते हैं क्या है हमारे पास। वाह, फिर से एक ह्यूमन। ओ ह्यूमन हो। तो इसको भी गाइस जब हम यहाँ रख देते हैं। अब क्या है। वाह, ये देखो घर। ओह, कितना प्यारा है गाइस, देख सकते हो आप। ये पिग्गी बैंक है, तो इसमें हम पैसा भी डाल सकते हैं। यहाँ पर जो है इसमें पैसे डाल सकते हैं और यहाँ से ताला जो है खोल कर पैसा निकाल सकते हैं। तो गाइस कितना प्यारा है। तो इसको भी अब हम यहाँ रख देते हैं यहाँ पर। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह गाइस, ये क्या है? वाह बेबी। ओ बेबी, टकला बेबी, टकले बेबी। तेरा टकला इधर है तो तेरे टकले पे हम खुटकी मारेंगे। ओ बेबी गिर जा रहा है, ऐसे आ जा, ऐसे ऐसे ऐसे। ओ बेबी इधर देख, हाय बोल। हाय हाय। तो चलिए इसको भी हम यहाँ रख देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह गाइस, एलिफेंट, छतरी वाला एलिफेंट। ऐसे हम चलाएंगे तो छतरी जो है ऐसे नाचेगा। वाह गाइस। तो चलिए इसको भी हम यहाँ रख देते हैं बीच में। अब देखते हैं क्या है हमारे पास। वाह गाइस, ये देखो पैरट। पैरट कितना प्यारा पैरट है। वाह, ये भी बजता है। पीपू पीपू। चलिए पैरट को भी अब हम यहाँ साइड में रख देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह गाइस, ये देखो चश्मा, कितना प्यारा चश्मा है। तो इसको हम बेबी को पहना कर, बेबी को नहीं, इसको पहना कर, मरमेड को, जलपरी को पहना कर देखते हो। ये तो बहुत बड़ा है ऐसे। तो चलिए इसको भी यहाँ रख देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह गाइस, फिर से ह्यूमन। एक ह्यूमन, दो ह्यूमन और एक और 3 ह्यूमन गाइस। 3 और 2, पहले 3 2 5 ह्यूमन हमारे पास है। तो इनको यहाँ रख देते हैं। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह गाइस, ये देखो कैट। वाह, इसके एक आँख है, एक आँख गायब है। तो गाइस ऐसे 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 चलेगा। तो इसको भी हम यहाँ रख देते हैं।
तो अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह गाइस, ये देखो क्या है, क्या है, वाह मिनी कार। तो गाइस इसको चलाने के लिए हम पहले ऐसे पीछे खींचेंगे दाबकर, और इसको छोड़ देंगे तो बहुत फास्ट भागता है गाइस, देख सकते हैं आप। वाह गया, वहाँ ठोक दिया उसको। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह गाइस, ये देखो कितना बड़ा है ट्रेन। वाह गाइस, छुक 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 चल मेरी ट्रेन, छुक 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 छुक, सबको ठोकते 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 चल। वाह गाइस, देखो कितना बड़ा है। तो अब देखते हैं हमारे पास क्या। वाह गाइस, फिर से एक टेडी, ये भी बज रहा है। तो चलिए इस टेडी के बगल में रख देते हैं। तीनों कितने क्यूट लग रहे हैं। अब देखते हैं क्या है हमारे पास। वाह गाइस, ये देखो क्या है। वाह, फिर से एरोप्लेन। तो गाइस ये तो उड़ गया, उड़ते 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 जो है यहाँ पर आ गिरा, क्रैश होकर वहाँ गिर गया। अब देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह गाइस, ये क्या है। वाह गाइस, ये देखो लायन। ओह, ये भी बज रहा है लायन। ओह, तो इसको भी अब हम यहाँ रख देते हैं, इसके ऊपर रख देते हैं लायन को। बैठ जा लायन। वाह, देख सकते हो गाइस, सबके ऊपर लायन बैठा हुआ है। अब देखते हैं क्या है हमारे पास इधर। वाह गाइस, फिर से एक डक। ओह, ये भी बज रहा है। तो इसको अब हम इस बेबी के ऊपर ऐसे बैठा देते हैं, टेडी के ऐसे। इतना प्यारा दिख रहा है। अब देखते हैं क्या है। वाह गाइस, रिमोट कंट्रोल कार। गाइस देख सकते हो रिमोट कंट्रोल कार कितना प्यारा है। इसको ऑन करते हैं और इसको देखते हैं कैसे ऑन होगा। इधर से होगा, इसको ऐसे करके गाइस ऑन हो गया। वाह गाइस, लाइटिंग भी लगा है, कितना प्यारा जल रहा है गाइस, आप देख सकते हो। और ये जो है इसका रिमोट कंट्रोल है। तो गाइस चलो हम इसको इससे चला कर देखते हैं कैसा चलता है। तो गाइस अब हम इसको चलाते हैं, ये वाला दाबेंगे इससे आगे जाएगा, इससे पीछे आता है ऐसा। तो चलिए ये वाला पहले आगे बढ़ाते हैं। चल चल चल, नो चल ही नहीं रहा। तो शायद यहाँ पर रखें इसको, अब चलाएं तो शायद चले। चल कार चल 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 रे। ओ गाइस, चल ही नहीं रहा इस पे, पता नहीं क्यों। चल जा कार चल जा। गाइस यहाँ नहीं चल रहा है। तो चलिए इसको भी हम साइड में रख देते हैं। थोड़ा थोड़ा बस चल रहा है, ज़्यादा नहीं चल पा रहा है। तो इसको भी अब हम यहाँ पर रख देते हैं ऐसे। क्यों यहाँ पर रहे। अब गाइस देखते हैं क्या है। ओ गाइस, ये तो रेल का पटरी है। तो इसको हम रख देते हैं। और ये देखो गाइस, बॉल, एक बॉल दो बॉल। तो इसको भी अब हम यहाँ इस बीच में रख देते हैं। आप देख सकते हैं गाइस, इतना सारा खिलौना है हमारे पास। वो देख सकते हैं आप, उधर रोबोट कार अभी भी वैसे खड़ा है। और वो देखो गाइस, रैबिट क्या कर रहा है उसके ऊपर, ट्रक के ऊपर बैठा हुआ है। ओह वाह, आप इन टेडी को देखिए कितना प्यारे लग रहे हैं। अगर गाइस आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम ऐसे वीडियो बनाते रहते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।